तोते की चालाकी। एक दिन मोहन बाजार से एक बोलने वाला तोता खरीद लाया। दुकानदार बोला, भाई साहब, ये तोता बहुत होशियार है, बातें भी करता है। मोहन बहुत खुश हुआ। घर आकर बोला, तोते बोलो राम राम। तोता चुप रहा। मोहन फिर बोला, अरे कुछ तो बोलो। तोता बोला, पहले मोबाइल का चार्जर दो, फिर बात करते हैं। मोहन हंसते हंसते बोला, भाई ये तो सच में स्मार्ट तोता है। ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।